तो आज हम पहुंच चुके हैं मीसो हंगरी मोमो के स्टॉल पे और यहाँ के टेस्ट करने वाले हम चिकन मोमो, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम मेरा और ये न्यू आउटलेट खुला है पूर्णिया में, तो टेस्ट करना तो बनता ही है। इसीलिए मैंने ऑर्डर किया है चिकन मोमो, जो दिखने में जितना ज़बरदस्त लग रहा है, इसका टेस्ट मैं कसम से बताता हूँ इतना ज़बरदस्त है ना, आप खाओगे उंगली चाटते रह जाओ। मैं जैसे चम्मच से खा रहे हो चम्मच चाटते रह जाओ, सही बोलता हूँ। काफ़ी शानदार ये चिकन मोमो मैंने फर्स्ट टाइम खाया पूर्णिया में, बहुत बढ़िया। और साथ में आपको फ्री में सूप मिल जाएगा पीने के लिए, आप आओ सूप पियो, चिकन मोमो खाओ और एंजॉय करो। और साथ में आप भी टेस्ट करके बताना आपको कैसा लगा।